नमस्कार। सभी आदरणीय श्रोताजनों को मेरा नमस्कार। मैं भावना विशाल, पीलीबंगा जिला हनुमानगढ़ राजस्थान से आज यहाँ कवि समाज रावत सर के फेसबुक पेज से आप सभी के समक्ष लाइव उपस्थित हूँ। सबसे पहले तो मैं नमन करती हूँ इस मंच को, मैं नमन करती हूँ माँ शारदे को, और मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ कवि समाज रावत सर के श्री विजय पटीर जी का और रूप सिंह राजपुरी जी का, जिन्होंने मुझे इतना सुंदर मंच उपलब्ध करवाया अपने काव्य पाठ के लिए। आप सभी जुड़ जाइए जल्दी से इस फेसबुक लाइव में। धन्यवाद जोगा सिंह जी। क्या मेरी आवाज़ आ रही है? आप बताइए कमेंट बॉक्स में, क्या आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? जी धन्यवाद जोगा सिंह जी। चलिए फिर लाइव शुरू करते हैं। सबसे पहले आज का काव्य पाठ शुरू करने से पहले हाँ जी आ जाइए, जुड़ जाइए आप सभी लोग लाइव से और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो आज का काव्य पाठ सबसे पहले माँ शारदे की स्तुति के साथ मैं शुरू करना चाहूँगी। माँ शारदे उपकृत करो, निज दोष सब विस्मृत करो। माँ शारदे उपकृत करो, निज दोष सब, हाँ जी नमस्कार दीपक जी, निज दोष सब विस्मृत करो। निज तूलिका में ओज दो, जग कल्याण की नई सोच दो। निज तूलिका में ओज दो, जग कल्याण की नई सोच दो। चित ज्ञान से आवृत करो, माँ शारदे उपकृत करो। माँ दीन हूँ मैं कर्म से, माँ दीन हूँ मैं कर्म से, ना विमुख हूँ धर्म से। माँ दीन हूँ मैं कर्म से, ना विमुख हूँ धर्म से। मदमोह से निवृत्त करो, माँ शारदे उपकृत करो। माँ शारदे उपकृत करो। माँ करो दया इस दास पर, माँ करो दया इस दास पर। जीवन सकल तेरी आस पर। माँ करो दया इस दास पर, जीवन सकल तेरी आस पर। आशीष दो अनुकृत करो। जय श्री कृष्ण लीला राम जी। आशीष दो अनुकृत करो, माँ शारदे उपकृत करो। माँ शारदे उपकृत करो। माँ धैर्य दो सतत लिखूं, माँ धैर्य दो सतत लिखूं। छल से परे हो सत लिखूं। माँ धैर्य दो सतत लिखूं। छल से परे हो सत लिखूं। सत से वर्ण झंकृत करो, माँ शारदे उपकृत करो। माँ शारदे उपकृत करो। मेरी अगली कविता मेरी माँ को समर्पित है, और मेरी ही नहीं दुनिया की हर माँ को समर्पित है, क्योंकि एक माँ जो है एक बच्चे के लिए उसकी पूरी दुनिया होती है, बल्कि मैं कहूँगी कि उसका पूरा ब्रह्मांड होती है। हाँ जी जोगा सिंह जी। तो मेरी अगली कविता का शीर्षक है
माँ तुम ब्रह्मांड थी। भोर की पहली किरण सी उजली और प्रकाशमान थी। भोर की पहली किरण सी उजली और प्रकाशमान थी। माँ तुम ब्रह्मांड थी। जैसे किसी तारे के चारों ओर घूमता है सौरमंडल सारा, उस तारे की ही ऊर्जा व ऊष्मा से जीवन पाता है, ठीक वैसे ही माँ तुमसे, तुम्हारे ही गुरुत्वाकर्षण से मेरे क्षणिकाएं चलायमान थी। माँ तुम ब्रह्मांड थी। रसोई की स्वाद सरिता से लेकर घर की बगिया में खिली नाग चंपा तक, ठाकुर द्वारे पर चढ़ते पुष्पों में या मेरे बालों की कसकर गुथी चोटी में, घर भर की पहरावन बिछावन को जोड़ती तुम हर सिलाई टाके में विद्यमान थी। माँ तुम ब्रह्मांड थी। माँ तुम बिन सब मौसम मानो अपना सलीका भूल गए हैं। छत की ठंडी हवा सुबह में अब हाड़ को चुभती है। सर्दियों की धूप अब तन को जलाने लगी है। दिवाली का दिपाना कम है। 30 त्योहारों की चमक भी मध्यम है। मास, दिवस, ऋतु, पर्व, हर किसी में माँ तुम ही चेतन प्राण थी। माँ तुम ब्रह्मांड थी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है, आदरणीय श्रोताजनों, वीरा तुम अब युद्ध करो। तुम शक्ति हो स्वीकार करो, तुम शक्ति हो स्वीकार करो, दुर्गा का तुम अवतार धरो। ये पीड़ यूं ना जाएगी, निज पीड़ तुम खुद ही हरो। जोहरा तुम अब युद्ध करो, वीरा तुम अब युद्ध करो। तुम शक्ति हो स्वीकार करो, दुर्गा का तुम अवतार धरो। ये पीड़ यूं ना जाएगी, निज पीड़ तुम खुद ही हरो। जोहरा तुम अब युद्ध करो, वीरा तुम अब युद्ध करो। घात शत्रु की समझो अब, घात शत्रु की समझो अब, इस मरीचिका में मत उलझो अब। घात शत्रु की समझो अब, इस मरीचिका में मत उलझो अब। यूं प्रतिक्षण मरना उचित नहीं, उठो वीर गति का मार्ग चुनो। जोहरा तुम अब युद्ध करो, वीरा तुम अब युद्ध करो। तुम शक्ति हो स्वीकार करो, दुर्गा का तुम अवतार धरो। ये पीड़ यूं ना जाएगी, निज पीड़ तुम खुद ही हरो। जोहरा तुम अब युद्ध करो, वीरा तुम अब युद्ध करो। ममता की मीठी बानी हो, ममता की मीठी बानी हो, तुम दादी नानी की कहानी हो। पर कोमलता को त्यागो अब, रणचंडी का तुम रूप धरो। जोहरा तुम अब युद्ध करो, वीरा तुम अब युद्ध करो। विनती से या मनुहारों से, विनती से या मनुहारों से, यह युद्ध न जीता जाएगा। विनती से या मनुहारों से, यह युद्ध न जीता जाएगा। छलनी ही से जो निकलेगा, वह बाण न रीता जाएगा। विनती से या मनुहारों से, यह युद्ध न जीता जाएगा। छलनी ही से जो निकलेगा, वह बाण न रीता जाएगा। इन महिषासुरों की छाती पर, इन महिषासुरों की छाती पर, फिर दुर्गा बन के पैर धरो। जोहरा तुम अब युद्ध करो, वीरा तुम अब युद्ध करो। तुम शक्ति हो स्वीकार करो, दुर्गा का तुम अवतार धरो। ये पीड़ यूं ना जाएगी, निज पीड़ तुम खुद ही हरो। जोहरा तुम अब युद्ध करो, वीरा तुम अब युद्ध करो। और अब आगे की अगली कविता की पंक्तियाँ सुनाती हूँ मैं आपको।
मेरी अगली कविता का शीर्षक है बचपन। दुर्लभ यादें हैं जीवन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की। दुर्लभ यादें हैं जीवन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की। वो नीम वो पीपल घना कुंज, वो नीम वो पीपल घना कुंज, चिड़ियों की चहक कोयल की गूंज। वो नीम वो पीपल घना कुंज, चिड़ियों की चहक कोयल की गूंज, और मधुर सुवासे मधुबन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की। चुलबुली कहानियाँ और किस्से, चुलबुली कहानियाँ और किस्से, हंसते मुस्काते थे जिससे। सब परी कथाएं छुटपन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की। वो खेल खिलौने गुड्डे गुड़िया, वो खेल खिलौने गुड्डे गुड़िया, और चांद पे बैठी चरखे वाली बुढ़िया। वो खेल खिलौने गुड्डे गुड़िया, और चांद पे बैठी चरखे वाली बुढ़िया। नित नई उड़ानें थी मन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की। अम्मा बाबा का वो दुलार, अम्मा बाबा का वो दुलार, दादी नानी का लाड़ प्यार, और महक सुहानी आंगन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की। दुर्लभ यादें हैं जीवन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की, वो हंसी ठिठोली बचपन की। मेरी अगली कविता का शीर्षक है नारी तुम केवल श्रद्धा हो। उमा रमा कमला ब्रह्माणी, उमा रमा कमला ब्रह्माणी, धन हो शक्ति हो विद्या हो। धन्यवाद सत्यनारायण जी। उमा रमा कमला ब्रह्माणी, धन हो शक्ति हो विद्या हो। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। तुम हो समर्पण सीता का, तुम हो समर्पण सीता का, माँ यशोदा की ममता हो। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। धन्यवाद ओम प्रकाश जी। दो रूप प्रेम के निष्कलंक, दो रूप प्रेम के निष्कलंक, तुम ही मीरा तुम राधा हो। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। उत्सर्गों की बलिवेदी पर सर्वस्व वारती हो अपना, उत्सर्गों की बलिवेदी पर सर्वस्व वारती हो अपना। तुम पद्मा हो तुम पन्ना हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। तुम अहिल्या की मौन वेदना, तुम अहिल्या की मौन वेदना, तुम उर्मिला की विरहा हो। तुम अहिल्या की मौन वेदना, तुम उर्मिला की विरहा हो। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। तुम दाती तुम भरणी तुम पालक हो, तुम दाती तुम भरणी तुम पालक हो। है असत्य ये कि तुम अबला हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। तुम बिन संभव कोई सृजन नहीं, तुम बिन संभव कोई सृजन नहीं, जग का हिस्सा तुम आधा हो। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। धन्यवाद। धन्यवाद योगा सिंह जी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है आदरणीय श्रोताजनों, तुम सोचते नहीं हो। मेरे हर छोटी छोटी बात पर लड़ने का उलाहना देते हो तुम, मेरे हर छोटी छोटी बात पर लड़ने का उलाहना देते हो तुम। पर तुम्हारी ये छोटी बात मेरे लिए बड़ी भी हो सकती है, तुम सोचते नहीं हो। मेरे हर छोटी छोटी बात पर लड़ने का उलाहना देते हो तुम, पर तुम्हारी ये छोटी बात मेरे लिए बड़ी भी हो सकती है, तुम सोचते नहीं हो। अनजान ख्यालों में हरदम खोई रहती हूँ मैं, अनजान ख्यालों में हरदम खोई रहती हूँ मैं। बुरा लगता है तुम्हें, अनजान ख्यालों में हरदम खोई रहती हूँ मैं। बुरा लगता है तुम्हें, मगर तुमसे लेकर इन ख्यालों तक के सफ़र में जो अकेलापन है, जो खालीपन है, तुम सोचते नहीं हो। अपनी नाराज़गी को
दमदार आवाज़ में दर्ज कराते हो तुम, अपनी नाराज़गी को दमदार आवाज़ में दर्ज कराते हो तुम, लेकिन कुछ खामोश शिकायतें मेरी भी हो सकती है, तुम सोचते नहीं हो, तुम सोचते नहीं हो। अच्छा, क्या कहती रहूं तुमसे या कहना छोड़ दूं? क्या कहती रहूं तुमसे या कहना छोड़ दूं? गर मौन हो गई तो मेरे मौन से फट पड़ेंगे तुम्हारे कान और मेरा दिल। गर मौन हो गई तो मेरे मौन से फट पड़ेंगे तुम्हारे कान और मेरा दिल। तुम सोचते नहीं हो, तुम सोचते नहीं हो। मेरी अगली गज़ल, जिसका शीर्षक है धीरे धीरे। हाँ जी, धन्यवाद श्याम दीवाना गोस्वामी जी, जय श्री श्याम। खुल जाएगी फूलों की झिझक धीरे धीरे, खुल जाएगी फूलों की झिझक धीरे धीरे, रंग लाएगी धूप की तपिश धीरे धीरे। खुल जाएगी फूलों की झिझक धीरे धीरे, रंग लाएगी धूप की तपिश धीरे धीरे। फिर होगा सराबोर रंगो महक से गुलशन, फिर होगा सराबोर रंगो महक से गुलशन। फिर भर जाएगा नरमियों से धरती का दामन, फिर होगा सराबोर रंगो महक से गुलशन। फिर भर जाएगा नरमियों से धरती का दामन। बागों में छाएगी बहारों की कशिश धीरे धीरे, खुल जाएगी फूलों की झिझक धीरे धीरे, रंग लाएगी धूप की तपिश धीरे धीरे। तूफान आजमाइशों के इन गुलों को कब तक डराएंगे, तूफान आजमाइशों के इन गुलों को कब तक डराएंगे। ये गुल वारिस हैं इस मिट्टी के, ये गुल वारिस हैं इस मिट्टी के, आखिर खिल ही जाएंगे। तूफानों के दिल से भी मिट जाएगी हर रंजिश धीरे धीरे, खुल जाएगी फूलों की झिझक धीरे धीरे। वो दिन दूर नहीं जब ये गुल गाते मुस्काते मिलेंगे, वो दिन दूर नहीं जब ये गुल गाते मुस्काते मिलेंगे। वो देखो अगले ही मोड़ पर हमको सवेरे आते मिलेंगे। हिम्मत से बढ़ेंगे तो बन जाएगी हर मुश्किल भी आसाइश धीरे धीरे, खुल जाएगी इन फूलों की झिझक धीरे धीरे, रंग लाएगी धूप की तपिश धीरे धीरे। और मेरी अगली कविता की पंक्तियां सुनिए। प्रेम। प्रेम में पागल लड़कियां अक्सर कविताओं में ढूंढती हैं प्रेम। प्रेम में पागल लड़कियां अक्सर कविताओं में ढूंढती हैं प्रेम, और प्रेम को दर्शाने के सरलतम मार्ग। वो सहेजती हैं अपना प्रेम किसी डायरी के लाइनदार पन्नों में, जहाँ अक्सर पूरे भरे पन्नों पर खाली रह जाती है तारीखों वाली जगह। और उनका प्रेम धीरे धीरे रिश्ता है उनके गीतों से। प्रेम में पागल लड़कियां प्राय बो देती हैं अपने स्वप्न अपनी आंखों के किनारों में, और फिर मुंदी आंखों से अंधेरी सतह पर देखती हैं उन सपनों को फलते फूलते हुए। प्रेम में पागल लड़कियां अक्सर हिसाब की कच्ची होती हैं। प्रेम में पागल लड़कियां अक्सर हिसाब की कच्ची होती हैं। वो बहुधा सौंप देती हैं अपना सर्वस्व, अपना संपूर्ण, और बदले में पाती है सब कुछ अधूरा। अधूरी अभिलाषाएं, अधूरा अस्तित्व, अधूरी प्यास, अधूरा जीवन। प्रेम में पागल लड़कियां कुछ मांगती नहीं, चाहती भी नहीं,
बस लिए फिरती हैं पूरा जीवन, आजीवन, अपना अधूरा मन और मन का अधूरापन। मेरी अगली लघु कविता का शीर्षक है प्रेम का रंग। क्या तुम जानते हो, प्रेम का कोई रंग नहीं होता। क्या तुम जानते हो, प्रेम का कोई रंग नहीं होता। प्रेम पारदर्शी है। मिलन की पहली पहली वेला में लाज की महीन बुनावट वाले महीन झीने आंचल से लेकर विदा के क्षणों में झुर्रियों से भरी आँखों से झरझर बहते आंसुओं की छोटी छोटी गेंदों तक प्रेम पारदर्शी है। प्रेम पारदर्शी है, झुकती पलकों से होकर टिकी नज़रों तक, कांपती कोमल हथेलियों से और उनको थामे मजबूत बाहों के गर्म घेरों तक प्रेम पारदर्शी है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है उम्र कैद। वो जब तुमने मुझे कहा था कि तुमने गिरफ्तार कर लिया है अपने प्रेम में मुझे, वो जब तुमने मुझे कहा था कि तुमने गिरफ्तार कर लिया है अपने प्रेम में मुझे, ठीक तब से ही लगातार मुकदमे में हूँ। पेशी दर पेशी, तारीख दर तारीख, जिरह की एक खूनी दलदल है जिसे हर बार मैं खुद को बरी करती हूँ और आँख खुलती है तो खुद को फिर से कटघरे में खड़ा पाती हूँ। कोई मुआफ़ी मुझे काफ़ी नहीं पड़ती, कोई दलील मेरे काम नहीं आती। मेरे रूह के चप्पे चप्पे पर अदालतों की परछाइयाँ मानो चिपक गई हैं। एक सबक मैं रोज़ याद करती हूँ अपने मुजरिम होने का, और एक ख्वाब मैं रोज़ देखती हूँ अपने आज़ाद होने का। वो जब तुमने मुझे कहा था कि मैं गिरफ्तार हो गई हूँ तुम्हारे प्रेम में, तब से ही मैं मुजरिम बन गई हूँ। उम्र की लकीरों में तारीखों के बोझ बांधती हूँ और पागलों सी बेतहाशा उस बोझ को फर्श के दूसरे पाले में रख देती हूँ। लेकिन जाने क्यों ये बोझ पाला ही नहीं बदलता, फिर लौटकर मेरे ही पाले में गिर जाता है। मेरे जहन पर ये बोझ अपने जूते की नुकीली चोंच चुभोता है और मेरे ख्वाबों में एक चांद मुझे फाख्ता के परों पर झुलाता है। उस झूले की रस्सियाँ मैं 2 चमकीले सितारों पर अटकाती हूँ, मगर जब भी कोई सितारा टूटता है मैं धड़ाम से फिर उसी दलदल में गिर जाती हूँ। अब खून मेरे पैरों से लौटकर नहीं आता। मैं, जिरहे और कटघरे, हम तीनों रस्सियों से बंधे हैं। मैं जिंदा हूँ या सजाए मौत में हूँ मैं नहीं जानती, मगर वो जब तुमने मुझे कहा था कि मैं गिरफ्तार हो गई हूँ तुम्हारे प्रेम में, तब से ही, हाँ ठीक तब से ही मैं जिरहों की उम्र कैद में हूँ। मैं जिरहों की उम्र कैद में हूँ। मेरी अगली कविता है तारीख। मेरे चारों ओर तारीखों का एक हुजूम है, जहन के हर सिरे से लटकी हुई हैं कई कई तारीखें। मैं सोचती हूँ कितना अच्छा होता अगर तारीखें लिबास होती, तो मैं एक तारीख उतार कर झट से दूसरी पहन लेती। कभी इतवार को बुधवार तक जिस्म पर डाले रखती और कभी सोमवार को फिर से इतवार पहन लेती। अगर तारीखें लिबास होती तो मैं तपती धूप के दिन को ठंडे पानी की बाल्टी में भिगो देती और उसकी जगह बरसात की कोई सीली सीली शाम पहन लेती। तब मैं तुम्हारी याद की हर तारीख पे मैं ओढ़ लेती वही तारीख जब तुमने पहली बार मुझे चूमा था। मैं दुख और हर रंज की तारीख पे जगह जगह सी देती खुशियों की तारीखों वाली कारियाँ। तुमसे दूर होने की तारीखों के बदले किसी फेरी वाले से नए बर्तन ले लेती और तुमसे घंटों बतियाने की तारीखों को कांधे पे लपेट कर
उनमें से किसी एक बर्तन में चाय बनाकर पिया करती। तारीखें लिबास होती तो मैं मुल्क के बंटने की तारीख पुराने संदूक में बंद कर देती और घिसी पिटी सोच की अरसी पुरानी तारीखों का पोछा बना देती। मैं तारीखों पे मोहब्बतों के फूल बूटे काटती, तुम्हारी हंसी से खनकती रातों पे गोटे सजाती। वो जब छुआ था तुमने मुझे, उस तारीख को मैं हर रोज़ सुहाग के जोड़े की तरह पहना करती। मगर तारीखें लिबास नहीं हैं, काश होती मगर नहीं है। तारीखें वक्त की मोहरें हैं, उम्र के गालों पर कभी बोसे तो कभी तमाचे हैं। तारीखें मुकद्दस निशान हैं, तारीखें बस तारीखें हैं। एक तुम्हारे दूर रहकर भी मेरे हो जाने की तारीख, एक तुम्हारे मेरे अंदर रहकर भी दूर हो जाने की तारीख, एक तुम्हारे बिछड़ जाने की तारीख और एक तुमसे बिछड़ कर भी न बिछड़ पाने की तारीख। तारीखें बस तारीखें हैं। धन्यवाद देवेंद्र जी। धन्यवाद नारायण सिंह जी कड़वाल जी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है तुम मुझे वहाँ से देखना। जहाँ चींटियों से भी बौने हो जाए पहाड़, जहाँ चींटियों से भी बौने हो जाए पहाड़ और चांद रगड़ खा सके तुम्हारी कोहनियों से, उस गाढ़े चारकोल से सने आसमां से देखना, तुम मुझे वहाँ से देखना। देह को ढाँप लेना परत दर परत और रूह को खोल देना तह दर तह। शहरों की सारी उथल पुथल, ट्रैफिक, रिंगटोन, अलार्म, सायरन, इस हाईवे से छिटक कर बहुत दूर उस वीरान बियाबा से देखना, तुम मुझे वहाँ से देखना। मन के मटमैले धोबी घाट पे जहाँ कमर तक डूबे खड़े हों हम दोनों ही रिश्ते रंगों की नाली में, हाथ पकड़कर मेरा उतार लेना बीचों बीच नदी के, क्रिस्टल क्लियर हो उस तल पे पानी, तुम मुझे जहाँ से देखना, तुम मुझे वहाँ से देखना, तुम मुझे वहाँ से देखना। मेरी अगली कविता का शीर्षक है प्रेम। कोई तुमसे कहे कि वो प्रेम में तुम्हारे जीवन को स्वर्ग बना देगा, तो यूं बिना बात के स्वर्गवासी होने का क्या तात्पर्य। कोई तुम्हें कहे कि वो तारे तोड़कर लाएगा तुम्हारे प्रेम में तुम्हारे लिए, तो ये जोखिम किस काम का। एक तेज गति से घूमते जलते हुए नक्षत्र का भला तुम्हारे लिए क्या उपयोग। कोई तुम्हें कहे कि वो तुम्हारे प्रेम में मर जाएगा, तो ऐसे मृत व्यक्ति के साथ जीवन कितने समय तक निभाया जा सकता है। प्रेम जीवन को स्वर्ग बनाने में नहीं है, स्वर्ग के समान सुखों में है। प्रेम किसी उल्का पिंड के धरती पर आ गिरने में भी नहीं है, ना ही किसी निर्जन ग्रह पर भ्रमण करने में है। प्रेम तो तुम्हारे आसपास असंख्य नक्षत्रों के समान टिमटिमाती उज्जवल अभिलाषाओं में है। प्रेम मृत्यु के प्रदर्शन में नहीं है, प्रेम तो जीवन में है, हर श्वास में है, तुम्हारे भीतर जाती प्राणवायु और हृदय के हर स्पंदन में है। प्रेम पुष्प में नहीं है, उसकी सुगंध में है। प्रेम बादल में नहीं है, वर्षा में है। ठीक वैसे ही प्रेम श्रृंगार में नहीं है, लज्जा में है। प्रेम कहना नहीं है, प्रेम शब्द भी नहीं है। प्रेम तो सृजन है, करना है, होना है, और इस होने को शब्दों से परे समझना भी प्रेम है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है आत्मा। जगत का मोह क्यों,
अस्थिर है ये, मर्त्य है। जगत का मोह क्यों, अस्थिर है ये, मर्त्य है। आत्म ही प्रयोज्य है, आत्म एकल सत्य है। जगत का मोह क्यों, अस्थिर है ये, मर्त्य है। आत्म ही प्रयोज्य है, आत्म एकल सत्य है। मोह भ्रम है, पाश है। मोह भ्रम है, पाश है, अंत क्षण की त्रास है। मोह भ्रम है, पाश है, अंत क्षण की त्रास है। आत्ममुक्ति की राह है, परम उन्मुख प्रवाह है। मोह भ्रम है, पाश है, अंत क्षण की त्रास है। आत्ममुक्ति की राह है, परम उन्मुख प्रवाह है। जग का प्रयोजन जग नहीं, जग का प्रयोजन जग नहीं, यह मूल से विलग नहीं। जग का प्रयोजन जग नहीं, यह मूल से विलग नहीं। आत्म मध्य में एक सेतु है, मनुजन्म जिसके हेतु है। आत्म मध्य में एक सेतु है, मनुजन्म जिसके हेतु है। फिर क्यों भटकता मन यहीं, फिर क्यों भटकता मन यहीं, जैसे हो भूला कुछ कहीं। फिर क्यों भटकता मन यहीं, जैसे हो भूला कुछ कहीं। माध्यम है ये, ना लक्ष्य है, आत्म एकल सत्य है। भवभार सकल निस्तार अब, भवभार सकल निस्तार अब, ले अनंत को विस्तार अब। भवभार सकल निस्तार अब, ले अनंत को विस्तार अब। आवृत है जो, पर दृश्य है, आत्म एकल सत्य है, आत्म एकल सत्य है। धन्यवाद पृथ्वीराज जी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है रात। रात फिर बेबसी आ खड़ी हुई मेरे दरवाजे पर। नींद की चंद सिक्कों की उधारियों की तलाश में। मैंने कितनी बार मना किया है, समझाया है कि मेरा भी हाथ थोड़ा तंग है आजकल। महंगाई के इस दौर में सब कुछ तो महंगा है। महंगे सपने, महंगे एहसास, महंगी ज़रूरतें और महंगा है इश्क। इतना चैन और नींद हम कमा ही कहाँ पाते हैं, जितना खर्च हो जाता है महंगी ख्वाहिशों पे। फिर भी कोशिश की मैंने ढूंढने की कि कहीं पड़ा हो कोई भूला सिक्का नींद का, तो दे दूं इसे 2 पल की ही चाहे नींद, तो ढल जाएगी ये रात खुशबाशियों की दुआएं देते हुए। मगर कंगाली के इस आलम में कोई नींद ना मिली। मैंने तलाशा पलकों पे, पर्स की जेबों में, अलगनियों पे, उसके रंगीन कागज़ों के नीचे, पुराने संदूक में भी, मगर सब खाली मिले। मेरी तरह सारे के सारे जागते मिले। मैंने रात को बैठाया 2 बिस्कुट, 1 प्याला कॉफ़ी के साथ। कुछ जज्बात भी परोसे। वहाँ तुम्हारी फ्रेम में सजी तस्वीर को देख बहुत बातें की। कुछ किस्से मेरे मोबाइल से भी सुनाए। भीतर की उमस से जब बेजार होने लगी रात, तो बाहर लॉन में हम टहलने लगे। साथ साथ ढेरों किस्से वहाँ हमने एक दूसरे से कहे, चांद सितारों से लेकर जंग में सिपाही तक, घरों की दहलीज पर बतियाती औरतों से लेकर अखबार बेचते उस गरीब लड़के तक। सुनते सुनते रात भी जम्हाई लेने लगी और थके कदमों से चल पड़ी अपने रास्ते, मेरे किस्सों का बोझ अपनी आंखों पे लिए। मैंने फिर अपनी जेब को टटोला, हालांकि नींद अब भी वहाँ नहीं थी। मेरी अगली चंद पंक्तियाँ सुनिए। ख्वाबों के सारे किस्से ख्वाबों में रह गए, ख्वाबों के सारे किस्से ख्वाबों में रह गए, तमाम उम्र हम जमा खर्च के हिसाबों में रह गए। ख्वाबों के सारे किस्से ख्वाबों में रह गए, तमाम उम्र हम जमा खर्च के हिसाबों में रह गए।
जो फूल सहेजे थे तुझे देने के लिए, जो फूल सहेजे थे तुझे देने के लिए, फूल वो सारे किताबों में रह गए, ख्वाबों के सारे किस्से ख्वाबों में रह गए। खूबसूरत सूरत और सीरत का फ़र्क बताने को, खूबसूरत सूरत और सीरत का फ़र्क बताने को, कांटे अभी भी चंद गुलाबों में रह गए, ख्वाबों के सारे किस्से ख्वाबों में रह गए, तमाम उम्र हम जमा खर्च के हिसाबों में रह गए। घर की दहलीज खुद ही बुहारते हैं संवारते हैं, घर की दहलीज अपनी खुद ही बुहारते हैं संवारते हैं, नाज नखरे कहाँ वो अब नवाबों में रह गए, ख्वाबों के सारे किस्से ख्वाबों में रह गए, तमाम हम उम्र हम जमा खर्च के हिसाबों में रह गए। जो बन सकते थे नई तकदीर वतन की, जो बन सकते थे नई तकदीर वतन की, एक रोज़ अफसोस कि वो चेहरे कहीं पीछे हिजाबों में रह गए, ख्वाबों के सारे किस्से ख्वाबों में रह गए, तमाम उम्र हम जमा खर्च के हिसाबों में रह गए। धन्यवाद ओम जी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है नवंबर। कोहरे की झीनी चादर में लिपटा नवंबर, कोहरे की झीनी चादर में लिपटा नवंबर, बदलते मौसम की हल्की सर्द परछाइयों से खेलता। कोहरे की झीनी चादर में लिपटा नवंबर, बदलते मौसम की सर्द परछाइयों से खेलता। बीती दिवाली की यादों की फिसलन को उंगलियों की पोरों में लेकर मलता, जैसे छूटती ना हो स्निग्ध छाप किसी दिए के निशान की, उमंगों की धीमी धीमी पदचाप और मन की बंद होती खिड़कियों की चिटकनियों के सरकने की आवाज़ों जैसा। अब मन को भी ढकने लगेंगी जाड़े की ओस भरी उनींदी आहटें, आते नए साल की पहली पहली पातियों की किनारियां सजाता, पिघली पिघली नर्म झीलों को नए नए सांचों में जमाता, और धुआं धुआं वादियों को अपने गुदगुदाते आलिंगन में लेता, भावनाओं के क्षितिज पर नवीन अंबर सा पसरता, सुनसान सर्द सुबह के पथिक सा। नवंबर देखो चला आ रहा है, नवंबर देखो चला आ रहा है। और मेरी अगली पंक्तियाँ सुनिए। काट के परों को परिंदों की औकात की बात करते हो, काट के परों को परिंदों की औकात की बात करते हो, बड़े मासूम हो तुम भी दिल और जज्बात की बात करते हो। काट के परों को परिंदों की औकात की बात करते हो, बड़े मासूम हो तुम भी दिल और जज्बात की बात करते हो। उसने राब्ता तक न रखा मुझसे बरसों बरस तक, उसने राब्ता तक न रखा मुझसे बरसों बरस तक, तुम आज उस शख्स से मुलाकात की बात करते हो, काट के परों को परिंदों की औकात की बात करते हो। तन्हा छोड़ गया था जो हर रिश्ता हर बात सिरे से खारिज करके, तन्हा छोड़ गया था जो हर रिश्ता हर बात सिरे से खारिज करके, अब क्या ही लेना देना है मुझको और किस बात की बात करते हो। काट के परों को परिंदों की औकात की बात करते हो, बड़े मासूम हो तुम भी दिल और जज्बात की बात करते हो। गुजारी है बेशुमार रातें मैंने गीले तकियों की उदासी भरी सीलन में, गुजारी है बेशुमार रातें मैंने गीले तकियों की उदासी भरी सीलन में। कहो उन तन्हा रातों में से तुम किस रात की बात करते हो, काट के परों को परिंदों की औकात की बात करते हो, बड़े मासूम हो तुम दिल और जज्बात की बात करते हो। मेरी हर फरियाद से वो गाफिल रहा मेरा महरम होके। जी ज़रूर ओम जी। मेरी हर फरियाद से वो गाफिल रहा मेरा महरम होके, खैर अब तो गैरों में गिनती है उसकी, तो कैसी दलील और किन सवालात की बात करते हो, काट के परों को परिंदों से औकात की बात करते हो, बड़े मासूम हो तुम दिल और जज्बात की बात करते हो। धन्यवाद सुरेंद्र जी।
और अगली पंक्तियाँ सुनिएगा। अपने बुलाएं तो जाने में क्या हर्ज है, अपने बुलाएं तो जाने में क्या हर्ज है, रूठा हो कोई दोस्त तो मनाने में क्या हर्ज है। अपने बुलाएं तो जाने में क्या हर्ज है, रूठा हो कोई दोस्त तो मनाने में क्या हर्ज है। जो बातें घाव ना रहे नासूर बन जाएं, जो बातें घाव ना रहे नासूर बन जाएं, उन कड़वी यादों को भुलाने में क्या हर्ज है। अपने बुलाएं तो जाने में क्या हर्ज है, और रूठा हो कोई दोस्त तो मनाने में क्या हर्ज है। एक हाथ से बजती नहीं रिश्तों की तालियां कभी, एक हाथ से बजती नहीं रिश्तों की तालियां कभी, तो ऐसे में रिश्ता दो तरफ से निभाने में क्या हर्ज है। अपने बुलाएं तो जाने में क्या हर्ज है, और रूठा हो कोई दोस्त तो मनाने में क्या हर्ज है। जो दीवार बांट दे पहले घर गली फिर मुल्क, जो दीवार बांट दे पहले घर गली फिर मुल्क, ऐसी दीवार बकोशिश गिराने में क्या हर्ज है। अपने बुलाएं तो जाने में क्या हर्ज है, और रूठा हो कोई दोस्त तो मनाने में क्या हर्ज है। जो कलम लिख रही हो नगमाए रोशनी कहीं, जो कलम लिख रही हो नगमाए रोशनी कहीं, एक चमकता चांद उस खिड़की पे टांग आने में क्या हर्ज है। अपने बुलाएं तो जाने में क्या हर्ज है, और रूठा हो कोई दोस्त तो मनाने में क्या हर्ज है। बात बनाने की हो चाहे बातें हो माहौल या तमाशा, बात अगर बनाने की हो चाहे बातें हो माहौल या तमाशा, तो फिर घर एक गरीब का बनाने में क्या हर्ज है। अपने बुलाएं तो जाने में क्या हर्ज है। मेरी अगली गज़ल का शीर्षक है ये मैंने सुना है। हम नहीं मगर हमसा कोई जहाँ में कभी रहा होगा, हम नहीं मगर हमसा कोई जहाँ में कभी रहा होगा, जो मैंने कहा है मुझसे पहले भी कभी किसी ने कहा होगा। हम नहीं मगर हमसा कोई जहाँ में कभी रहा होगा, जो मैंने कहा है मुझसे पहले भी कभी किसी ने कहा होगा। अभी कच्चे अधपके से हैं वो अंधेरे सारे, अभी कच्चे अधपके से हैं वो अंधेरे सारे, मालूम होता है कोई सितारा अब तक वहाँ चमकता होगा। अभी कच्चे अधपके से हैं वो अंधेरे सारे, मालूम होता है कोई सितारा अब तक वहाँ चमकता होगा। और पसरा है सुकून इस कदर बस्ती में परिंदों की, कि पसरा है सुकून इस कदर बस्ती में परिंदों की, गोया जानते हो कि ये शजर फिर से हरा होगा। वो खा रहे हैं नोच कर दम तोड़ती शराफत को भी, वो खा रहे हैं नोच कर दम तोड़ती शराफत को भी, चलो इस लाश से किसी का तो भला होगा। और थोड़ी पैनी रखो गर तरकीब भी और नज़र भी, कि थोड़ी पैनी रखो गर तरकीब भी और नज़र भी, तो देखो फिर इस गिरह से बाहर का कोई तो रास्ता होगा। गर पैनी रखो गर तरकीब भी और नज़र भी, तो देखो फिर इस गिरह से बाहर कोई तो रास्ता होगा। और गहरी कितनी भी हो बीत जाती है हर शब आखिर, कि गहरी कितनी भी हो बीत जाती है हर शब आखिर, ये मैंने सुना है तो तुमने भी सुना होगा। हम नहीं मगर हमसा कोई जहाँ में कभी रहा होगा, जो मैंने कहा है मुझसे पहले भी यकीनन किसी ने कहा होगा। और अगली पंक्तियाँ सुनिएगा। तुम मुझे जान ही लो अगर तो मुश्किल क्या है, तुम मुझे जान ही लो अगर तो मुश्किल क्या है, रखो न मुझसे इत्तेफाक मगर तो मुश्किल क्या है। तुम मुझे जान ही लो अगर तो मुश्किल क्या है, रखो न मुझसे इत्तेफाक फिर मगर तो मुश्किल क्या है। बस यहीं तक हो अपना सफ़र तो मुश्किल क्या है, तुम और मैं ले अपनी डगर तो मुश्किल क्या है। ना आओ मुद्दतों नज़र तो मुश्किल क्या है। हाँ जी, धन्यवाद देवकी नंदन जी। ना आओ मुद्दतों नज़र तो मुश्किल क्या है, करो ख्वाबों में गर बसर तो मुश्किल क्या है।
मत बुलाओ मुझे उम्र भर, तो मुश्किल क्या है। मत बुलाओ मुझे उम्र भर, तो मुश्किल क्या है। पर चले आओ महज मेरे बुलाने पर, तो मुश्किल क्या है। और अगली पंक्तियाँ देखिएगा कि मुश्किलें डरपोक हैं पल में दफ़ा हो जाएंगी। मुश्किलें डरपोक हैं पल में दफ़ा हो जाएंगी, है वहम सब परेशानियाँ एकदम धुआं हो जाएंगी। मुश्किलें डरपोक हैं पल में दफ़ा हो जाएंगी, है वहम सब परेशानियाँ एकदम धुआं हो जाएंगी। दुख के बादल हौसलों की धूप से छट जाएंगे। दुख के बादल हौसलों की धूप से छट जाएंगे। यदि मन में हो थोड़ी लगन तो पहाड़ भी कट जाएंगे। दुख के बादल हौसलों की धूप से छट जाएंगे। यदि मन में हो थोड़ी लगन तो पहाड़ भी कट जाएंगे। धन्यवाद कवि समाज रावत सर, आप सभी का धन्यवाद। गम की अंधेरी रात में भी धैर्य सुबह लाएगा। गम की अंधेरी रात में भी धैर्य सुबह लाएगा। सच्ची लगन का सूर्य चहुं ओर जगमगाएगा। गम की अंधेरी रात में भी धैर्य सुबह लाएगा। सच्ची लगन का सूर्य चहुं ओर जगमगाएगा। जीवन के संघर्षों में प्रतिपल साहस की डोरी थाम कर, जीवन के संघर्षों में प्रतिपल साहस की डोरी थाम कर, बढ़ चल निरंतर लक्ष्य को, हर कर्म हो निष्काम कर, हर कर्म हो निष्काम कर। और अगली पंक्तियाँ सुनिएगा कि जिन रातों में शामिल है तेरे होने की महक, कि जिन रातों में शामिल है तेरे होने की महक, महकती रातों में वहाँ नींद बुलाए कौन। जिन रातों में शामिल है तेरे होने की महक, महकती रातों में वहाँ नींद बुलाए कौन। ख्वाब मैं हैं उदास आँखों को, ख्वाब मैं हैं उदास आँखों को, खामखा इन आँखों को सुलाए कौन। ख्वाब मैं हैं उदास आँखों को, खामखा इन आँखों को सुलाए कौन। और लबों पे ठहरी गुलों की ओस सी है तिश्नगी, लबों पे ठहरी गुलों की ओस है तिश्नगी, हो के बेदर्द इसे लबों से गिराए कौन। और आ तो गए बराए किस्मत तेरी गलियों में काफिर, कि आ तो गए बराए किस्मत तेरी गलियों में काफिर, अब इस महफिल से खुदा के नाम पे भी उठ के जाए कौन। आ तो गए बराए किस्मत तेरी गलियों में काफिर, कि अब इस महफिल से खुदा के नाम पे भी उठ के जाए कौन। और रास आ गई जब परिंदों को शहरगर्दी की हवा, कि रास आ गई जब परिंदों को शहरगर्दी की हवा, लौट कर शहर से फिर गांव के घर आए कौन। जिन रातों में शामिल है तेरे होने की महक, तो वहाँ फिर नींद को बुलाए कौन। अगली पंक्तियाँ देखिएगा, ये जो डूब कर तुम किताब पढ़ रहे हो, ये जो तुम डूब कर यूं किताब पढ़ रहे हो, ऐसा लगता है मानो कोई ख्वाब पढ़ रहे हो। ये जो तुम डूब कर किताब पढ़ रहे हो, ऐसा लगता है मानो कोई ख्वाब पढ़ रहे हो। मैं ताकती हूँ तुमको, तुमको खबर भी है क्या। मैं ताकती हूँ तुमको, तुमको खबर भी है क्या। ये कौन सी कहानी लाजवाब पढ़ रहे हो। मैं ताकती हूँ तुमको, तुमको खबर भी है क्या। ये कौन सी कहानी लाजवाब पढ़ रहे हो। मेरी धड़कनों पे काबिज़ है आहटे तुम्हारी, मेरी धड़कनों पे काबिज़ है आहटे तुम्हारी। इस बेबसी का भी क्या कोई हिसाब पढ़ रहे हो। ये जो तुम डूबकर यूं किताब पढ़ रहे हो। समझा सके जो तुमको हाले दिल हमारा, समझा सके जो तुमको हाले दिल हमारा। क्या इन दिनों कुछ ऐसा जनाब पढ़ रहे हो। क्या मीर है या गालिब जो आँखों में सुर्ख डोरे, क्या मीर है या गालिब जो आँखों में सुर्ख डोरे, लेकर के जैसे कोई शराब पढ़ रहे हो। तुम सामने हो बैठे ये भी तो एक अदा है, तुम सामने हो बैठे ये भी तो एक अदा है। ना फ़र्क की क्या अच्छा ख़राब पढ़ रहे हो। ये जो तुम डूबकर यूं किताब पढ़ रहे हो, ऐसा लगता है मानो कोई ख्वाब पढ़ रहे हो। धन्यवाद जोगा सिंह जी। और अगली पंक्तियाँ देखिएगा, एक समय के बाद हर कहानी ख़त्म हो जाती है,
एक समय के बाद हर कहानी ख़त्म हो जाती है, धूप छुप कर किसी पर्वत तले सो जाती है। एक समय के बाद हर कहानी ख़त्म हो जाती है, धूप छुप कर किसी पर्वत तले सो जाती है। मैं काटती हूँ नुकीली शाखें वक्त की शाम तलक। मैं काटती हूँ नुकीली शाखें वक्त की शाम तलक। रात कटीली झाड़ियाँ फिर आँख में बो जाती है। मैं काटती हूँ नुकीली शाखें वक्त की शाम तलक। रात फिर कटीली झाड़ियाँ मेरी आँख में बो जाती हैं। मैंने कब का किनारा कर लिया था याद से तेरी। मैंने कब का किनारा कर लिया था याद से तेरी। चली आती है वो तन्हाई में और दुखड़ा वही रो जाती है कि जाके कह दो ख्वाहिशों से थोड़ा दूर से निकला करे। कि जाके कह दो ख्वाहिशों से थोड़ा दूर से निकला करे। बड़ा परेशान करती है ये मेरे पास जो आती है। और किसी ने देखी हो हंसी मेरी तो खबर करना। कि किसी ने देखी हो हंसी मेरी तो खबर करना। मैं हर बार रखती हूँ संभाल के, ये हर बार कहीं खो जाती है, ये हर बार कहीं खो जाती है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है तुम्हारे लिए। चंद तस्वीरें कच्चे लम्हों की पक्के रंगों सी मेरे भीतर झांकती, वो तुम्हारी शरारतें। उन शरारतों को, तस्वीरों को मन के दराजों में सजा रखा है तुम्हारे लिए। कुछ पुरानी बिसरी बातें, वो बातें जिनमें बेहद बेहद प्यार है। उन बातों के कुछ छंद अपने गीतों में छुपा रखे हैं तुम्हारे लिए। वो चांद जिसके रिमझिम चांदनी में भीगे थे तरबतर, जिसके साए में डुबोकर एक ही प्याली में अपनी अपनी मुस्कान पिया था घूंट घूंट, थोड़ा तुमने थोड़ा मैंने। उस चमकते चांद को वहीं छत की उस बारी में आधी कच्ची ईंट से दबा रखा है तुम्हारे लिए। वो बातें जिनकी गर्माहट से पिघल गया था वो चादर का एक कोना, और तुम्हारे सेंट की खुशबू से नीली पड़ी रोशनी में जब देखा था आईना, स्याह रातों की उन रोशनियों को दीपों में उगा रखा है तुम्हारे लिए। कि कहीं छूकर बह न जाऊं मैं नदी बन के, और बिखर न जाएं ये इंतज़ार के सारे पल, और बह जाएं आँखों के मानसूनों में। इन आँखों के किनारों पर मुद्दतों से एक बांध बना रखा है तुम्हारे लिए। याद है मुझे इंतज़ार की वो पहली बारिश सदियों तक, और तुम्हारे मेरा होने की मन्नत की धागे की वो पहली गांठ, कि किसी दिन जब तुम आकर वो धागा खोलोगे और उन्हीं धागों की गिरफ्त में जकड़ लोगे मुझे। उस दिन के लिए, हाँ उस दिन के लिए मैंने खुद को खुद में बचा रखा है तुम्हारे लिए, बस तुम्हारे लिए। मेरी अगली कविता का शीर्षक है नारी मन। भयभीत कर देता है बहुधा ही मुझे मेरा स्त्री होना। लगातार घूरती नज़रें जब पर्यवेक्षित करती हैं मुझ में नारित्व के विभिन्न आयामों को, अपनी अपनी मापनियों पे जब तोला जाता है कद, आकार, काठी, और तोली जाती हैं लज्जा, शील, मर्यादाएं। कभी अनचाहे ठहाकों की गूंज सहसा ही आ टकराती है मेरे स्वाभिमान के सर्वाधिक कोमल तल से, और एक तरंग सी उठती है तभी विषाद, घृणा, संकोच की। फिर भी मैं, हाँ मैं, एक स्त्री नित्य पुनः उठती हूँ, संवारती हूँ, सहेजती हूँ अपना भीतर बाहर अंतस मानस, और रत होती हूँ एक नए युद्ध में। फिर जुटती हूँ बचाने को स्त्री होने का अपना अभिमान छद्मवेशी अपमानों से। मेरी अगली कविता का शीर्षक है ममता। अपने आंचल से ढांपती अपने लाल को
चांद को दुर्दिनों ने छलनी कर तार तार किया जिस आंचल को, उसका छोर छोर जोड़कर ओढ़ाती। पाषाणों के मध्य निष्प्राण बैठी बाँचती कर्मलेख, पाषाणों तले नित्य कुचले हुए क्षीण अंगों से। सहसा दो कोमल नेत्र देखते उसे, जो रुदन कर मनाते हो अपने देव को। आह, क्या देवता भी विवश होते हैं कभी? शेष प्राणों का सारा जोड़ जमा कर उस निरीह जीव को छाती से लगाती, भाग्य के अथक दुराचारों से श्वेत पड़ चुके लहू को उस नन्हे प्राणवान के कंठ उतार कर एकटक उसके तृप्त मुख को निहारती दुलारती। हाँ, ममता का गर्व यथावत है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है अभाग्य। अभाग्य किसी अथाह मृत समुद्र सा, दूर दूर तक अनंत प्रसारित निशब्दता। बस कहने को थोड़ी प्राणमय दो आँखें, आषाढ़ के सूने आकाश से जीवन में बाढ़ जोहती सावन के एक टुकड़े की। बेरंग ललाट पर गहरी उच्छ्वासों की नियति लिखाए, सहसा मुख से निकले अपशब्द के समान, भाग्य की ताड़ना से घायल तिरस्कृत। हाय देव, इस पतवार विहीन नौका को क्या कोई निर्जन टापू भी दुर्लभ? विधि के छल से शापित इस अहिल्या के पथ पर कब कोई राम पग धरेगा? जीवन की शून्यता में अधिष्ठित इस तपस्विनी के द्वार पर कौन अपने पौरुष से दो दिए रखेगा? कहाँ अंत है इन नितांत ही व्यर्थ सामाजिक वेदनाओं का? महज प्रपंचों द्वारा आरोपित इस दंड की अंतिम तिथि कौन सी है? नित्य नवीन संभावनाओं के इंद्रधनुषीय गगन में एक डग भरने का, नवीन आयामों के रसास्वादन का क्या इस विरहिणी को अवकाश मिलेगा? अधिकार मिलेगा? हाँ, वो अधिकार समय देगा, आशा है। आप सभी का धन्यवाद कि आप सभी ने मुझे सुना और मेरी कविताओं को स्वीकार किया। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।